आज मैं आपको हिप की एक्सरसाइज बताने जा रहा हूँ। जिनको हिप में पेन रहता है रेगुलर, आपको ऐसे पैर रखना है। फिर दूसरा पैर, जैसे इस हिप में पेन है तो ये हिप का पैर आप ऐसे रखोगे। फिर आपको ये पैर ऐसे बैंड कर लेना है। फिर ऐसे नी को ना ऐसे पुश करना है। ऐसे पुश करोगे तो आपको पूरा ये स्ट्रेच आएगा, पूरा हिप पे स्ट्रेच आएगा पूरा। और अगर आपको दोनों पैरों में पेन है तो आप दोनों पैरों के साथ ऐसे कर सकते हैं।